हैप्पी बर्थडे बेटा। अरे मम्मी थैंक यू सो मच। ये ले केक खा और बता गिफ्ट क्या चाहिए। मम्मी मुझे कुछ नहीं चाहिए, आप अपने लिए ले आओ। कितना अच्छा बेटा है, अपनी खुशी से पहले मेरी खुशी देखता है। ऐसा बेटा सबको दे। अब तू ही बता क्या लाऊं अपने लिए। आप अपने लिए ना एक हॉट सी बहू ले आओ। ओए आजा। अरे मम्मी आज तो छोड़ दो, बर्थडे है मेरा। सुअर को हॉट बहू चाहिए थी।